आपस में लड़ रहे डबल मनी प्रकरण में लिप्त एजेंट बेलगांव निवासी युवक ने दर्ज कराई बहेला थाना में मारपीट की शिकायत। डबल मनी प्रकरण में जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं, नए नए प्रकरण और वाकई इस मामले में सुनने मिल रहे हैं। इसमें अब निवेशकों की शिकायत दर्ज कराने के बाद अब डबल मनी प्रकरण में जो एजेंट संलिप्त थे, आपसी फूट में एक दूसरे को ही नुकसान पहुंचाने लगे और फिर फरियाद लेकर पुलिस के पास पहुंच रहे। जबकि पुलिस प्रशासन द्वारा लगातार निवेशकों के साथ साथ एजेंटों से भी अपील करते हुए डबल मनी के आरोपियों के विरुद्ध जिले के विभिन्न थानों में जाकर शिकायत करने की बात कही और लगातार कहती आ रही है, परंतु एजेंटों और निवेशकों के कानों में जू तक नहीं रेंग रही है। वहीं अब इन एजेंटों को निवेशकों द्वारा परेशान किया जाता है तो इनसे मामला संभलता नहीं है और फिर ये आपसी तनातनी में एक दूसरे को निशाना बनाकर पुलिस के लिए सरदर्दी बढ़ाने का काम कर रहे हैं। ऐसा एक मामला लांजी थाना अंतर्गत आने वाले बेलेगांव का प्रकाश में आया है, जिसमें फरियादी दौलत बागड़े पिता नीलचंद बागड़े ने बहेला थाना पहुंचकर बहेला थाना अंतर्गत आने वाले ग्राम गोर्रे में कुछ लोग पर 7 दिनों तक कैद कर तथा बहेला के जंगलों में ले जाकर अपने साथ ग्राम दुल्लापुर निवासी रामेश्वर कर्राए के साथ मारपीट किए जाने तथा शारीरिक रूप से प्रताड़ित किए जाने की शिकायत दर्ज कराई। बहेला पुलिस ने इस मामले में बोलेगांव निवासी दौलत पिता नीलचंद बागड़े की शिकायत पर संबंधितों पर अपराध धारा 365, 341, 323, 506, 34 तारीख का पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया है। 7 नवंबर से वापस नहीं लौटा था रामेश्वर कर्राए। नाम है आपका? दौलत बागड़े। कहाँ के निवासी हैं? ग्राम बोलेगांव। आप जैसे बता रहे थे कि मेरा अपहरण होकर मेरे को छत्तीसगढ़ ले गए थे, तो क्या है पूरा मामला विस्तार से बताएंगे? सर जी, हमको 7 तारीख को कॉल आया रायपुर से। कॉल में बोला गया कि रायपुर आप आओ। किसने फ़ोन किया था आपको? सुधीर चंद्रिकापुरे। सुधीर चंद्रिकापुरे और नरेंद्र लीलारी। अच्छा, क्या बोले उन्होंने? आप रायपुर आओ, श्रवण मात्रे मिल गया है। श्रवण मात्रे कौन है? श्रवण मात्रे वो पैसे लेने वाला है सर। अच्छा, डबल बना के देने के? डबल बना के। तो फिर क्या हुआ? हम गए सर जी रायपुर। रायपुर में 3। कौन कौन गए थे आप लोग? रामेश्वर कर्राए। ये कहाँ कौन है? दुल्लापुर वाले। और दौलत बागड़े। बस 2 ही जन? 2 ही। फिर क्या हुआ? वहाँ रात में अपन 11-12 बजे पहुँच गए सर जी। कहाँ पर? रायपुर। फिर लाज में रुके के साथ में। फिर 2-3 दिन तो पैसे ही नहीं मिले अपने को। फिर अपन गोल बाजार थाना यही के सामने पूरा मामला सामने आया सर जी। नहीं तो वहाँ पे आपके साथ उनने क्या क्या किए? वहाँ कुछ नहीं किए सर जी। उस समय कुछ नहीं किए। 2-3 दिन रुके, इंतजार किए। फारूक मेहमद ब्रोकर है। कौन है ब्रोकर? क्या नाम है? फारूक मेहमद। फारूक मेमन? मेहमद। अच्छा, हाँ। फिर वो गोल बाजार थाने में आमने सामने हुआ सर। तो उन्होंने बोले श्रवण मात्रे के साथ मेरा एग्रीमेंट है, मैं उनको पैसे दूंगा। फिर वहाँ से हम संडे को वापस आ गए 4 बजे सुबह आमगांव। आने के बाद में नरेंद्र लीलारे हमको किडनैप किया गोर्रे में। गोर्रे हाँ, गाड़ी भेजे थे गोर्रे से आमगांव स्टेशन बुलोरो में बैठ के आए। चंदू भटेरे, सरोज भटेरे, दौलत बागड़े, रामेश्वर कर्राए और ऋषभ दोनाड़कर, 5 लोग आए। बाकी 3 लोग अपने अपने गांव चले गए। रामेश्वर कर्राए और दौलत बागड़े को वहीं रोक दिया गया। अच्छा, तुमको और वो रामेश्वर को रोक दिए? अच्छा, फिर क्या किया? हमको प्रताड़ित किया गया, मारा पीटा गया। कहाँ मारा है? गोर्रे में। गोर्रे में? फिर उसके बाद में अपन बेहोश हो गए सर। बेहोश होते गए, इंजेक्शन लगाते गए, मारते गए, वही चलते रहे। काय से मारे आपको? बेल्ट से मारे सर जी, डंडे से मारे, लकड़ी से मारे। कितने दिन मारते रहे? अब अपन तो बेहोश हो जाते थे, दिन भी भूल गए थे तो सर्दी और तारीख भी भूल गए थे, और हमको गाड़ी में बिठा के घुमाते जाते थे इधर उधर। तो उनके चुंगल से आप कैसे आया? उनके चुंगल से हम ऐसे आए सर जी, वो हमारा फोन का यूज़ करते थे, तो फोन को ऑन करते थे और ऐसा जो वो बोलते थे उस हिसाब से हमको बोलना पड़ता था। ये गाड़ी उनकी जो रामेश्वर कर्राए जी की गाड़ी को चंदू भटेरे और ऋषभ दोनाड़कर ने लीजा लिए थे दुल्लापुर से। उस गाड़ी को ये बोल कि राजनांदगांव ब्रिज के नीचे में है ऐसा। और रामेश्वर कर्राए के भाई को मेरे को कॉल किया गया, बल्लू ये गाड़ी राजनांदगांव ब्रिज के नीचे में है, इस गाड़ी को लीजा लो और घर की रोजी रोटी चलती रहेगी इस टाइप की। इसके पहले वो ये बोलते थे कि गाड़ी के आरसी ला के दो, यानी हमारे रामेश्वर ठेकेदार को परेशान किया जाता था कि घर से आरसी मंगाओ। तो कितने पैसे जमा किए थे आपने वहाँ? सर जी, पैसे मैंने जमा नहीं किया था। पैसे रामेश्वर कर्राए और अच्छा, आप क्या करते थे रामेश्वर कर्राए के पास? ड्राइवर था सर। अच्छा,
तो कितने पैसे जमा किए रामेश्वर कर रहे ने वहाँ? वहाँ टोटल सर जी 6,22,80,000 रुपये श्रवण मात्रे जी को दिए। श्रवण मात्रे को जी। ये कहाँ रहता है? श्रवण मात्रे बड़गांव का रहने वाला है सर। अच्छा, तो आप गाड़ी चलाते थे उसके पास? फिर वहाँ से छूट के कैसे आया आप उनके पास से? मैं छूट के नहीं आ सकता सर जी। जो मेरे को गाड़ी में राउंड मरवाता था विनय लीला रहे, वो मेरे को ये बोलता था, बंदूक की नोक पे ये बोलता था कि ये बोलना उस थाने में जाके उतर के ये बोलना कि 15 तारीख को गोर्रे से रामेश्वर कर रहा है और दौलत बागड़े अपन श्रवण मात्रे को ढूंढने निकल गए। कहाँ निकल गए? रायपुर के लिए, ये बोलना बंदूक की नोक पे बोलता था मेरे को। तो उसी प्रकार मैंने उस थाने मेरे को छोड़ा गया, थाने से 2 किलोमीटर पहले सर। तो ये जितने लोगों के नाम बता रहे हैं आप, क्या इन लोग डबल का काम करते थे क्या? जी सर जी, मेरे से एग्रीमेंट बनवाया ना सर जी। मैं ड्राइवर रहने के बाद भी मेरे से 6-6 करोड़ के 2 एग्रीमेंट बनाया गया। कहाँ पर बनवाए? ये गोर्रे में अपने घर पे बनवाया सर। यानी अभी अपहरण किए जब? अपहरण के पहले अभी 2 महीने पहले ही बनाया गया सर जी, 1.5-2 महीने पहले। उस समय भी हमको 3 बार ऐसे जिस प्रकार अभी प्रताड़ित किया, इसके पहले 3 बार प्रताड़ित कर दिया हमको सर। फिर भी आज तक के सहते रहे। ये 4था राउंड है सर। तो ये भटेरे जो बता रहे हो आप 4-5 लोग हैं, कहाँ के रहने वाले? ये बोलेगांव के रहने वाले सर। ये भी डबल का ही काम करते थे क्या? ये सभी लोग सब डबल के काम करते हैं सर। अच्छा, तो अभी आपने आने के बाद में रिपोर्ट दर्ज कराई सर। कहाँ करवाए? अपन पहले तो लांजी थाना गए थे सर। तो राजनांदगांव टेटकादी थाने से जो आए ना सर जी, तुरंत ही हम लांजी थाने गए थे। लांजी थाने वालों ने ये बोले कि आपका थाना बैला पड़ता है। फिर दूसरे दिन भी लांजी थाने गए, यहाँ की PI से बोले थे, फिर उन्होंने बात करके हमको बैला भेजे। कल भी अपन ने बयान दिया सर जी। तो वहाँ मामला दर्ज हुआ कि बैला में? आधा हुआ सर जी, बाकी कल मानेगा ना अभी जाए। अच्छा, आज बुलाया है।